खूबसूरत गांव में जो सरसब्ज पहाड़ियों के दरमियान बसा हुआ था, अरमान नामी एक गरीब लेकिन मेहनती किसान और उसकी बीवी ज़ैनब रहते थे। उनकी जिंदगी बहुत सादा थी। वो अपनी चंद जानवरों और एक छोटे से खेत में गुजर बसर करते, जहां वो सब्जियां उगाते, लेकिन वो अपनी जिंदगी से बहुत खुश थे। एक दिन ऐसा हुआ जिसने उनकी जिंदगी को हमेशा के लिए बदल दिया। एक रोशन सुबह जब अरमान मुर्गियों से अंडे इकट्ठे कर रहा था, तो उसे एक अजीब सी चीज नजर आई। उसने एक बड़ी सफेद मुर्गी के पास एक चमकता हुआ सुनहरी अंडा देखा। शुरू में तो उसे लगा ये कोई मजाक है या शायद रोशनी की चमक का धोखा है, लेकिन गौर से देखने के बाद इसने समझा कि ये कोई आम अंडा नहीं बल्कि खालिस सोने का अंडा है। अरमान ने खुशी से ज़ैनब को आवाज लगाई और सुनहरी अंडा हवा में बुलंद करते हुए अपने घर की तरफ दौड़ा। ज़ैनब जो अंदर नाश्ता बना रही थी, फौरन बाहर निकली ताकि देखे कि क्या मांजरा है। जब इसने सुनहरी अंडा देखा तो वो हैरत से अपनी पलकें झपकने लगी। उसने कहा, क्या ये वाकई सच में सोने का अंडा है? ज़ैनब ने एहतियात से अंडे को छुआ जैसे वो टूट जाएगा। अरमान ने कहा, हाँ ये सच है, और उनकी खुशी की कोई इंतहा न रही। हमारी मुर्गी ने सुनहरी अंडा दिया है। ये दोनों अपनी खुशकिस्मती पर यकीन नहीं कर पा रहे थे। सुनहरी अंडे की कीमत इतनी ज्यादा थी कि इससे इन्हें जिंदगी में कभी ना देखी गई दौलत हासिल हो गई। उन्होंने अंडा के सुनहार को बेचा और इसके बदले बड़ी रकम हासिल की। बरसों बाद पहली बार इन्हें फिक्र नहीं थी कि वो बिल कहाँ से अदा करेंगे या खाना कैसे खरीदेंगे। उस रात उन्होंने खुशी मनाई, मगर उन्हें अंदाजा नहीं था कि ये तो सिर्फ अभी शुरुआत है। अगले दिन अरमान ने एक बार फिर मुर्गी के घोंसले में झांका, उम्मीद करते हुए कि शायद फिर कोई मौजा हो जाए। हैरत की बात ये थी कि वही मुर्गी एक और सुनहरी अंडा दे चुकी थी। ये रोज का मामूल बन गया था और जल्द ही उनकी दौलत में बेपनाह इजाफा होने लगा। हर अंडे के साथ उनकी खुशहाली बढ़ती गई और उनकी सादा जिंदगी एक शानदार जिंदगी में बदल गई। उन्होंने एक बड़े घर बनाया, उम्दा फर्नीचर खरीदा और मजीद जमीनें खरीद ली। वो इतने अमीर हो गए कि गांव के लोग हैरान होकर उनसे उनकी खुशकिस्मती का राज पूछते, लेकिन अरमान और ज़ैनब ने सुनहरी मुर्गी का राज कभी किसी को नहीं बताया। शुरू में वो इस नेमत पर शुक्रगुजार थे, मगर वक्त गुजरने के साथ साथ उनके दिलों में लालच ने जगह बना ली। हालांकि उनके पास इतनी दौलत थी कि वो पूरी जिंदगी गुजार सकते थे, लेकिन वो मज़ीद चाहते थे। उन्होंने कहा, हम अमीर हैं। एक दिन अरमान ने, जब वो अपने शानदार डाइनिंग रूम में बैठा था, मगर अपनी बीवी से कहा, जरा सोचो, अगर हमारी मुर्गी एक दिन में एक से ज्यादा सुनहरी अंडे दे तो हम कितने अमीर हो सकते हैं। ज़ैनब ने इसकी हाँ में हाँ मिलाई। सोचो, अगर हम तमाम अंडे एक साथ हासिल कर लें तो कैसा हो। इसने लालच से चमकती आंखों से देखा। फिर हमें रोज इंतजार करने की जरूरत भी नहीं होगी, हम सबसे अमीर हो जाएंगे। और यूं उनके दिल में लालच का बीज आ गया। उन्होंने एक मंसूबा बनाया। उनका ख्याल था कि अगर वो मुर्गी को काट कर इसके पेट से सारे अंडे निकाल लें तो वो कभी दोबारा काम नहीं करेंगे और हमेशा के लिए अमीर हो जाएंगे। अगली सुबह अरमान ने एक तेज छुरी उठाई और भारी दिल के साथ मुर्गी के करीब पहुंचा। वो बेचारी मुर्गी नरमी से कुड़कुड़ाती रही,
اسے یہ اندازہ ہی نہیں تھا کہ اس کے ساتھ کیا ہونے والا ہے۔ ارمان نے اپنے دل میں اٹھتی ندامت کو نظر انداز کیا اور اپنے منصوبے کو عملی جامہ پہنایا۔ اس نے مرغی کو کاٹا اور اس کا پیٹ چاک کر کے دیکھا، مگر اس کی حیرت اور افسوس کی انتہا نہ رہی، کیونکہ مرغی کے اندر کوئی سنہری انڈا نہیں تھا، صرف ایک عام مرغی کے اعضاء تھے۔ ارمان اور زینب کا دل ٹوٹ گیا۔ انہوں نے نہ صرف وہ مرغی کھو دی جو انہیں سنہری انڈا دیتی تھی، بلکہ اپنی دولت کا واحد ذریعہ بھی کھو دیا۔ وہ سنہری انڈے ہمیشہ کے لیے ختم ہو گئے۔ اپنی غلطی کا احساس کرتے ہوئے ارمان اور زینب شدید پچھتاوے میں مبتلا ہو گئے۔ ان کی لالچ نے انہیں برباد کر دیا۔ وقت کے ساتھ ان کی جمع کی گئی دولت بھی ختم ہوتی گئی